तो दोस्त कैसे हो? ब्रेनलेस का वॉइस ओवर आर्टिस्ट एडिटर अजहर तस्लीम के साथ फिर से आपकी खिदमत में एक नई वीडियो लाया है। क्या आप एक सुपरमैन हैं या फिर उससे कम या आम इंसान से भी कमतर? आप यकीनन पूछेंगे कि किस चीज में? उड़ने में? अरे नहीं, सुनने में। हमारे पास कुछ कूल टेस्ट हैं समाज की कुव्वत को मालूम करने के लिए। सो टेस्टिंग 1 2 3 9 4 6 1 7 6 3 8 7 9। क्या आप ये 10 डिजिट्स सुन पाए? वो एक बहुत ही अहम फोन नंबर था यार। नहीं, मजाक कर रहा हूँ। ये तो बस एक छोटा सा कूल टेस्ट था आपकी समाज की कुव्वत को मालूम करने के लिए, लेकिन हकीकतन एक मजाक था। लेकिन इन सब नंबर्स को सुनना कान की वजह से ही मुमकिन हुआ, ये तो हम सब ही जानते हैं। एक औसतन इंसान 20 से 20,000 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी की आवाजें सुन सकता है। हम जितने बड़े और बूढ़े होते जाते हैं, हमारे लिए ज्यादा फ्रीक्वेंसीज वाली चीजें सुनना मुश्किल होता जाता है। जितना बूढ़ा आप होते जाएंगे, आपको हाई फ्रीक्वेंसी की आवाजें सुनाई देना कम पड़ जाएंगी। आप कैसे अपने कान को टेस्ट कर सकते हैं? हमने एक आसान लेकिन 100% दुरुस्त टेस्ट बनाया है, जिससे आप अपने समाज की कुव्वत का मुआयना कर सकते हैं। इस टेस्ट के बाद कुछ और फैक्ट्स अपने समाज के बारे में हम बताएंगे, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैलेंज शुरू करते हैं। आपको करना क्या है, बस अपने हेडफोन्स लगा लीजिए, ऐसी जगह बैठ जाइए जहाँ शोर ना हो। अगर आप लोगों के दरमियान बैठे हैं तो उन्हें खामोश होने का कह दें। अरे भाई, मुझे माफ करना, मैं कोई अहम तजुर्बा कर रहा हूँ, कुछ देर के लिए खामोश हो जाओ। हाँ जी, शुरू करते हैं। आपको ऐसी फ्रिक्वेंसीज की आवाज सुनाई जाएंगी जो इंसान नहीं सुन पाता। फिर आहिस्ता आहिस्ता ऐसी आवाजों पर आएंगे जो हम सुन सकते हैं। जहाँ पर आपको सुनाई देना स्टार्ट हो जाए, वीडियो को रोक दीजिए और आपको वहाँ पर मालूम हो जाएगा कि आपको इतने हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी से सुनाई देना शुरू हो गया है। आपके सामने ये एक तरह का मीटर है जिस पर सुई के जरिए फ्रिक्वेंसीज की पैमाइश होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। चलें अब देखते हैं कि हम में से कितने औसत से ज्यादा बेहतर हैं। समाज में आपको मुबारक हो अगर आप 15,000 हर्ट्ज से पहले आवाज सुन पाए। अगर आपका रिजल्ट अच्छा नहीं तो ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं। आपकी उम्र आपकी ज्यादा फ्रीक्वेंसीज की आवाज को सुनने की ताकत पर असर अंदाज होती है। अगर फिर भी आपका रिजल्ट बहुत बुरा है तो फिर ट्राई कर लें, शायद आपके कंप्यूटर की आवाज बंद हो। अगर आपको पता है कि कंप्यूटर की आवाज बंद नहीं थी तो डॉक्टर से जरूर राब्ता कीजिए। तो ये था एक सिंपल सा टेस्ट जिससे आपको अपने समाज की ताकत का मालूम हो गया होगा। अब हम सुनने के हवाले से ऐसे फैक्ट्स का जिक्र करेंगे जो आपने नहीं सुने होंगे। नंबर 10 से शुरू करते हैं। हमारे जिस्म की सबसे छोटी हड्डियां हमारे कानों में होती हैं। मेलियस, इनकस और स्टेप्स, ये एक साथ मिलकर आवाज को दिमाग तक पहुंचाती हैं। अगर एक टूट जाए तो आपको कंडक्टिव बहरापन हो सकता है। नंबर 9, औरतें मर्दों से बेहतर सुन सकती हैं। आप बोलेंगे इसमें नया क्या है? हम औरतों की मालूमात सुनने और लोगों के दर्द को महसूस करने की सलाहियत की बात नहीं कर रहे। बात यह है कि वक्त के साथ मर्दों से ज्यादा औरतें सुनने की सलाहियत ज्यादा बरकरार रख पाती हैं। नंबर 8, एक म्यूजिक कॉन्सर्ट में 120 डेसिबल की आवाज होती है जो बहुत खतरनाक होती है। ये उतनी ही आवाज है जितनी हवाई जहाज के उड़ने पर बनती है। ऐसी आवाज से बचने के लिए एयर प्लग इस्तेमाल करना अच्छा आइडिया है। नंबर 7, जब हम सो भी रहे हों तब भी हमारे कान काम करना बंद नहीं करते और 24 घंटे तक काम करते रहते हैं। हमारा दिमाग बस आवाजों को सोते वक्त इग्नोर कर देता है, इसी वजह से हम सुन नहीं पाते।
नंबर 6, क्या आपको पता है सांप और मछलियों में एक चीज यकसा है, इन दोनों के कान नहीं होते। सांप सुन पाते हैं अपने जबड़े की हड्डी की वजह से और मछलियां अपने जिस्म पर रिजिज की वजह से। नंबर 5, आपके ख्याल में सबसे अच्छा सुनने वाला कौन है? हाँ, ये आपकी वालदा है। खैर, असल में सुनने के बादशाह है परवाना। परवाने हर किसी से अच्छा सुन सकते हैं। इनकी सुनने की सलाहियत 150 गुना अच्छी होती है। नंबर 4, चमगादड़ की फ्रीक्वेंसी सुनने का लेवल 212 किलो हर्ट्ज है। इनकी ये सलाहियत इन्हें आवाज की गूंज के जरिए बिल्कुल अंधेरे में भी शिकार के काबिल बनाती है। नंबर 3, बड़े बड़े कानों की वजह से मशहूर हाथी भी आवाजें सुनने में कम नहीं। ये 16 से 12 किलो हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी सुन सकते हैं। नंबर 2, बात करते हैं उल्लू की। उल्लू 200 हर्ट्ज से 12 किलो हर्ट्ज तक की आवाजें सुन सकते हैं। नंबर 1, सबसे आखिर में उन जानवरों का जिक्र करते हैं जो हमें बहुत प्यारे लगते हैं। कुत्ते और बिल्लियां, इनकी सुनने की सलाहियत कमाल की है। ये 45 हर्ट्ज से 4 किलो हर्ट्ज तक सुन सकते हैं। आपके कदमों की आवाज को आपके बालों वाला दोस्त काफी पहले सुन लेता है और हैरान ना होइएगा अगर वो दरवाजा खोलने से पहले ही खुशी से भौंक रहा हो। मुझे उम्मीद है कि आपको ये टेस्ट पसंद आया होगा। अपने रिजल्ट्स कमेंट में बताइए और वीडियो को लाइक तो ज़रूर कीजिए। तो इजाज़त दीजिए मुझे, फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में, जो फिर से आपके किसी जिस्म के हिस्से का टेस्ट करेगी। आई डिड नॉट मीन दैट।